अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू आप लोगों को लेटेस्ट अपडेट अरेवन इस्तमार 2022 के हवाले से इस बयान में बताया जाएगा और हमारे चैनल को लाइक कीजिए जजाकअल्लाह अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू लेटेस्ट अपडेट आपको दिया जा रहा है इजतमा दो हज़ार बाईस के हवाले से आप लोग देख सकते हैं पेंडाल की सूरत हाल क्योंकि रात को काफ़ी तेज़ हवाएं चल चुकी थी और अल्लाह इनको आजर दे जो लोग खिदमत में लगे हुए हैं जगह जगह से सफाई कर रहे हैं और जगह जगह से कूड़ा करकट जमा करके बाहर पहुंचा रहे हैं अल्लाह इनकी उम्रों में इजाफा करे आमीन आप लोग देख सकते हैं पंडाल की सूरत हाल काफ़ी जगहों में सफाई हो चुकी है क्योंकि रात को बहुत तेज़ हवाएं चल गई थी तो उसकी वजह से ये तारों में भी कुछ अप डाउन हुआ हुआ है और लकड़ियां भी कुछ गिरी हुई है और कुछ लगे हुए हैं तो उस हवाले से ये ताज़ा तरीन अपडेट्स हम आपको देख रहे हैं और सफाई का काम भरपूर हो रहा है और दुआओं का के बारे में जहाँ जहाँ से लोग नहीं आए इन तो उन जगहों से जो बंदे आएंगे तो पंडाल को दोबारा सजाया जाएगा हमारे जो इस दुआ में शामिल हुए और जो इस दुआ में शामिल नहीं हुए और जो बाहर मुल्कों में है तो सब के लिए हम दो आगो हैं ये आप देख सकते हैं ये काम किया जा रहा है इस पर तो ये सब देख लें तो अभी इसकी सेटिंग जारी है और ज़ोरों शोर से काम हो रहा है इस पर इसी में हमारी आखिरत की भलाई है और भाई देखें जगह जगह पर बैठे हुए हैं क्योंकि ये दीन का काम है दीन का काम को कोई नहीं रख सकता क्योंकि ये अल्लाह इससे हमारा अल्लाह पा ख़ुश होता है और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायात पर काम करना है ये देखें आप लोग लोड स्पीकरों को जगह जगह से नीचे हुए कुछ ऊपर हुए क्योंकि रात को तेज़ होई थी इसकी वजह से बाकी पंड पंडाल में जो है ये सब काम इन शंप्लीट हो जाएगा और आप सब लोगों से इल्तिमास है कि हर साल इजमा के लिए आया करें तो अल्लाह की रज़ा के लिए सही बहुत ही सवाब मिलता है इसमें क्योंकि ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताए हुए रास्ते हैं जिस पर हम जाएंगे और हमारी आखिरत में जगह बनेगी क्योंकि दुनिया तूफ़ानी तो है मेरे दोस्तों अब हमारा काम क्या है पांच वक़्त का नमाज और जो अज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया उसी तरह ज़िंदगी बसर करना ये देखें कितने लोग इस दफ़ा दो हज़ार बाईस में लाखों की तादाद में लोग आए थे इज्तम के लिए और हमारे बुज़र्ग जनाब मौलाना इब्राहिम देवला साहब जनाब अहमद लाट साहब इसी तरह और बड़े बुज़र्ग बहुत सारे आए थे जिन्होंने दुआएं की बयानात हमें सुनाई तो ये किस लिए हो रहा है बस इसी लिए हो रहा है कि हमारे आखिरत में जगह बने बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बयानात को देखा करें जजाक